दोस्तों आप देख रहे हैं ऐसे नॉन स्टॉप नॉलेज जहां इल्म का सफर कभी खत्म नहीं होता आज हम आपको लेकर जा रहे हैं एक और हैरत अंगेज सफर पर जहां आप जानेंगे दुनिया के सात अजायबात में शामिल एक हैरत अंगेज यादगार दीवार चीन की हैरत अंगेज और पुरस्ार दास्तान क्या आपने कभी सोचा है कि एक ऐसी दीवार भी है जो चांद से नजर आती है एक ऐसी दीवार जो हजारों मील तक फैली हुई है जिसके पत्थरों में खून पसीना और तारीख की सदियां दफन है यह है दीवार चीन इंसानी अज्म मेहनत और लगन का वो शाहकार जिसके पीछे कहानियां राज और जंगों की बाज गश्त है आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे सफर पर लेकर चलेंगे जहां आपको मालूम होगा कि ये दीवार क्यों बनाई गई इसकी तामीर में कौन कौन सी कुर्बानियां दी गईं और ये किस तरह दुनिया के अजीम अजायबात में शामिल हुई ये कहानी शुरू होती है चीन के कदीम बादशाहों के दौर से जब दुश्मनों के हमले चीन की सल्तनत के लिए एक भयानक ख़ाब बन चुके थे पहला बाप दीवार चीन की तामीर का पस मंज़र चीन का कदीम इलाका हमेशा से खाना बदोश हमला आवरों की जद में रहा है खास तौर पर शुमाल में बसने वाले मंगोल और तातारी कबाई जो अक्सर औक़ात चीन पर हमले करते और कीमती माल व दौलत लूट कर वापस चले जाते उन हमलों को रोकने के लिए चीन के पहले बादशाह चिनशी हुआंग ने एक ऐसा मंसूबा बनाया जो दुनिया में हमेशा के लिए अमर हो गया चिनशी हुआंग ने हुक्म दिया कि चीन के मुख्तफ़ इलाक़ों में मौजूद छोटी छोटी दीवारों को जोड़कर एक शानदार दीवार तामीर की जाए जो दुश्मनों को रोकने में मदद दे सके यूं 221 सौ इक्कीस कबल मसीह में एक ऐसा मनसूबा शुरू हुआ जो अगली कई सदियों तक जारी रहा दूसरा बाब दीवार की तामीर मेहनत कुर्बानी और अलमिया दीवार चीन की तामीर किसी आम मनसूबे की तरह नहीं थी बल्कि ये एक अजाब जैसा इम्तिहान था इस दीवार को बनाने के लिए लाखों मजदूरों किसानों सिपाहियों और कैदियों को भर्ती किया गया वो बलन पहाड़ों बर्फानी वादियों और सहराओं में दिन रात काम करते रहे कहा जाता है कि दीवार चीन की तामीर में तकरीबन 10 लाख अफराद हलाक हुए इनमें से ज्यादातर वो मजदूर थे जो भूख थकन अशदीद मौसम की वजह से जान की बाजी हार गए और अलमिया ये है कि मरने वाले मजदूरों को दीवार के अंदर दफना दिया जाता था ताकि वो इसका मुस्तकिल हिस्सा बन जाए यही वजह है कि बाज लोग कहते हैं कि दीवार चीन की ईंटों के साथ इंसानी हड्डियां भी जड़ी हुई है ये दीवार सिर्फ पत्थरों और ईंटों से नहीं बनी बल्कि इसमें खौफ दर्द और इंसानी कुर्बानियों की कहानी भी दफन है। तीसरा बाब दीवार चीन की खसूसियात और अजायबात में शामिल होने की वजूह ये दीवार महज एक रुकावट नहीं थी बल्कि एक हैरत अंगेज दिफाई निजाम भी था इसकी कुछ नुमाया खूसियात हम आपको बता रहे हैं नंबर एक दीवार की लंबाई तकरीबन इक्कीस हजार एक सौ किलोमीटर यानी पूरी दुनिया के सबसे बड़े ममालिक से किसी एक के बराबर नंबर दो दीवार की ऊंचाई मुख्तलिफ जगहों पर दीवार की ऊंचाई पंद्रह से तीस फुट तक है नंबर तीन दीवार की चौड़ाई बाज मकाम पर दीवार की चौड़ाई इतनी है कि पांच घोड़े या दस आदमी एक साथ चल सकते हैं नंबर चार निगरानी के बुर्ज वॉच टावर्स दीवार में थोड़े थोड़े फासले पर वॉच टावर्स बनाए गए थे ताकि दुश्मनों पर नजर रखी जा सके नंबर पांच खुफिया पैगाम रसानी दीवार पर मौजूद बुर्जों में आग के सिग्नल्स और धुएं के जरिए खबरदार करने का एक मुनफरद निजाम बनाया गया था यही हैरत अंगेज खसूसियात इस दीवार को दुनिया के अजायबात में शामिल करती है उन्नीस में यूनेस्को ने इसे आलमी सकाफती वसा करार दिया और आज ये दुनिया के सात अजायबात में शुमार की जाती है चौथा बाप दीवार चीन के बारे में मशहूर अफसाने और उनकी हकीक़त दीवार चीन के बारे में बहुत से अफसाने भी मशहूर हैं एक मशहूर दीवा यह है कि ये दीवार चांद से नजर आती है मगर जदीद साइंसी तहकीक़ के मुताबिक ये एक ग़लत फ़हमी है क्योंकि दीवार की चौड़ाई इतनी ज़्यादा नहीं कि वो खला से नज़र आ सके एक और दिल दहला देने वाली कहानी मेन नौ की है जो एक औरत थी जिसका शौहर दीवार की तामीर में मारा गया था कहा जाता है कि इसके रोने की आवाज़ें सुनकर दीवार का एक हिस्सा गिर गया था इख्तिताम, दीवार चीन एक अबदी निशान दीवार चीन महज़ ईंटों और पत्थरों का ढांचा नहीं बल्कि इंसानी मेहनत कुर्बानी और अज़म का एक नाकबिल यकीन शाहकार है ये एक ऐसा अजूबा है जो हमें सिखाता है कि इंसानी हाथों से बनाई गई चीजें सदियों तक जिंदा रह सकती हैं। आज लाखों सयाह हर साल इसे देखने आते हैं और उसकी अजमत पर हैरान रह जाते हैं अब भी दीवार चीन को देखने की ख्वाहिश रखते हैं नीचे कमेंट्स में अपनी राय दें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें ये थी दीवार चीन की पुरसरार दास्तान उम्मीद है आपको ये पसंद आई होगी मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज